कभी हिचकी आई है और किसी ने कहा कोई तुम्हें याद कर रहा है। अरे नहीं भाई, हिचकी यादों से नहीं आपके डायाफ्राम से आती है। डायाफ्राम यानी वो मसल जो सांस लेने में मदद करती है। ये जब सिकुड़ती और फैलती है तो आप आराम से सांस लेते हैं, लेकिन जब आप जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या ज्यादा कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं तो पेट फूल जाता है और डायाफ्राम को जगह नहीं मिलती। वो अचानक सिकुड़ता है, वोकल कॉर्ड्स बंद होती हैं और वहीं से निकलती है वो प्यारी सी हिक। तो अगली बार हिचकी आए तो याद नहीं, बस समझ लीजिए आपका डायाफ्राम थोड़ा मूड में है।